भी पता है वो बलून अनकंट्रोलेबल रहता है। वो जीप इधर लाएंगे ना? इधर लाएंगे इधर। भी इनका बहुत जल्दी नहीं उड़ गया? मम्मी चिल्ला। ये तो बड़ा है। वाह यार, इसमें कम हो गई जल्दी। मम्मी क्या शादी है। वो बराबर कंट्रोल करते नहीं। अब इधर जा रहे हैं। ए मम्मी का जूम किया है पूरा जूम्ड है। अबे जूम छोड़ो तो पता चलता है कितना ऊपर है। अब उतरने में देखते हैं। अबे गाड़ी का भी लेना, कहाँ से कर रहे हैं? बे हट जा रे। आगे लो आगे लो। ये बहुत जल्दी हो गया इनका अच्छे से। और अभी भी जब तक वो सेफली रुकते नहीं ना तब तक कोई भरोसा नहीं। भाई छकुली, इनको एक फायदा है, इनकी विंड सीधी है। इनकी सीधी विंड है, ये चीटिंग है। अभी भी वो रुका नहीं है। अच्छा हो गया। कैसा लगा मम्मी? कसं वाटलं? हाँ? चलो मम्मी अभी डेयरिंग हो गई। सबसे ज़्यादा डेयरिंग। चलो एक ये सब टीम के साथ आ जाओ, सभी टीम वाले आ जाओ।